वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। सो गाइस, जैसा कि आप जानते हैं मेरा नाम है मोहम्मद और आप देख रहे हैं फारूक अहमद चैनल। सो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है कि हम लोग आपको बताएंगे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट, वीडियो एडिटिंग फ़नी साउंड इफ़ेक्ट आप कैसे लगा सकते हैं। तो उससे पहले हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, ऑल पर क्लिक करके हमारे इस वीडियो एंड सारी ऑल वीडियोस को आप कर दीजिए लाइक। चलते हैं अपनी वेलकम स्क्रीन पे। सो गाइस, आ गए हैं अपनी वेलकम स्क्रीन की तरफ। तो हम जाएंगे प्ले स्टोर पे। आइए हम प्ले स्टोर पे चलते हैं। प्ले स्टोर पे जाकर आपको साउंड इफेक्ट फॉर वीडियो एडिटर ये करना है ओपन। मैं आपको दिखा देता हूँ सर्च आपको कैसे करना है। आपको जाना है वीडियो एडिटिंग फ़नी साउंड ऐप, ये आपको करना है। तो ये आपको सर्च करके ना आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो एडिटिंग फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। आपको ऊपर करना है, कोई नहीं करना, बस साउंड प्रो आपको निकालना है। फिर आपको डाउनलोड कर लेना है। मेरे पहले से डाउनलोड हो गया था। यहाँ पर आ जाएगा मिक्स इफ़ेक्ट कॉमेडी साउंड। तो हमें करना क्या है, देखिए एक्शन, हॉरर एंड हॉरर भी है। हमें मूवी ट्रेलर भी मिल जाता है, मिक्स इफ़ेक्ट एक्शन हॉरर ट्रेलर भी मिल जाता है। हम यहाँ पर जाएंगे ये कॉमेडी साउंड पर जो मैंने आपको बताया था। कॉमेडी साउंड को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सुन सकते हैं कि आवाज़ है। ऐसे ही ये भी देख सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। अच्छा, अब आप लोगों को ना इनका नाम याद रखना है। इससे आपको दो फायदे होने वाले हैं। तो आपको ये सारे दिखा सकता हूँ, बहुत सारे, इसलिए ये देखिए नीचे से सुनवाऊंगा। इनका आपको नाम याद रखना है ज़रूर। कप स्टार है। बोइंग, चिकन काट रहा हूँ। बहुत ही फनी है। अच्छा, ये म्यूजिक कॉमेडी 2। तो आपको इनको सेव कैसे करना है आपको ये भी बता दो गाइस। इधर आपको ऑप्शन फाइल ओके हो, यानी यहाँ पर आपको सेव का ऑप्शन, पहले हम लोग को ये खोलना है, फिर हमको सेव का ऑप्शन ये मिलेगा, ये कर देना है। तो आपको यहाँ कहाँ से मिलेंगे ये, हम चलते हैं अपने फाइल मैनेजर की तरफ। सो यहाँ पर आ गए हैं माय फाइल में जाना। ये देख सकते हैं आप सारे
हमको दबाना है डाउनलोड्स। यह भरा जाने आप लोगों को इतने सारे डाउनलोड किए ये है। तो हमने आ जाना वापसी अपने साउंड प्रो पर। तो साउंड प्रो पर वापस आने पर हमने लगाना है, आपको पहले भी बताया था, एक्शन एंड हॉरर मूवीज़ एंड ट्रेलर एंड मिक्स इफ़ेक्ट। ये मिक्स इफ़ेक्ट और कॉमेडी साउंड। हमको करना क्या, सिर्फ कॉमेडी साउंड्स पर क्लिक करके ये देख सकते हैं। करो अच्छा, ये सुन सकते हैं। आप कैसे करना है ये देखें, देना। अब हमने ये नहीं डाउनलोड बल्कि ये भी किया हुआ है। हाँ ये वाला बटन दबाना है, ग्रीन वाला। इसको सेव करके ना फाइल में दोबारा से जाना है। इसमें आपको डाउनलोड्स मिले होंगे। डाउनलोड्स वाला दोबारा बटन दबाकर ये शेयर करना है। आप कैपकट के पास नहीं कर सकते, सिर्फ काइनमास्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आ गए हैं, आप ये देख सकते हैं। आपको अभी दिखा देता हूँ। अब हम लोग आप लोग को बताएंगे कि फिर क्रॉस करने ना मीडिया में वापस जाकर ना एक वीडियो बना लेनी है। ये देख सकते हैं, ये मेरे बाबा और कज़न मेरे की है। ये मैं आपको करना क्या है, साउंड आपको सुना इसलिए मैंने ये लगाई है। आप ऐसे साउंड नहीं सुन सकते ना, ये देखें। अब आपको मैं दिखा भी देता हूँ कैसे करना। सो गाइस, यही थी हमारी आज की वीडियो। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। डाउनलोड्स वाला दोबारा बटन दबाकर ये शेयर करना है। आप कैपकट के पास नहीं कर सकते, सिर्फ काइनमास्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आ गए हैं, आप ये देख सकते हैं। आपको अभी दिखा देता हूँ। अब हम लोग आप लोग को बताएंगे कि फिर क्रॉस करने ना मीडिया में वापस जाकर ना एक वीडियो बना लेनी है। ये देख सकते हैं, ये मेरे बाबा और कज़न मेरे की है। ये मैं आपको करना क्या है, साउंड आपको सुना इसलिए मैंने ये लगाई है। आप ऐसे साउंड नहीं सुन सकते ना, ये देखें। अब आपको मैं दिखा भी देता हूँ कैसे करना। सो गाइस, यही थी हमारी आज की वीडियो। तो गाइस, हमारी आज की वीडियो कैसे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।